वर्ल्ड बैंक के सीईओ है हैं जय बंगा साहब बंगा साहब ने इनके पूरे झूठ के को ना पूरी तरीके से फोड़ दिया फोड़ दिया इनके क्या ढोल को बड़े कमाल की बात है और ये क्या दिखा रहे हैं टीवी में क्या दिखा रहे हैं क्या देख रही है दुनिया देख क्या रही है लोग तालियां बता रहे इनाम दिया जा रहा है रा राष्ट्रपति के द्वारा जो बंदा ऐसी बातें बोल रहा क्या है क्या यह सेना और सैनिकों का अपमान नहीं है ये जो बोल रहा है ये क्या है ये उसमें वेद का एक मंत्र काम कर रहा था आज सुनकर ताली बजाइए वेद का एक मंत्र काम कर रहा था योष्मान धूर बती तम धूर वयम ब्रह्म धूर बाना जो तो हमें मारना चाहे उसे तो हमें पूर्ण रूप से समाप्त कर देना चाहिए ऑपरेशन सिंदूर में मंत्रों ने काम किया था फिर ये ब्रह्मोस ये एस चार ये क्या थे फिर राफेल किस लिए खरीदे जा रहे फिर किस लिए सैनिक वहां लगाए जा रहे अगर मंत्र ही काम कर रहे थे तो बड़े कमाल की बात है कि ढक्कन लोग तालियां बजाते हैं इसे बड़ा कमाल आप जथेदार भाई जगतार सिंह अवारा के जन्मदिन की लख लख बद जथेदार साहब तो सत्रह मई उन्नीस में पैदा हुए थे आज उनका जन्मदिन है उनको जन्मदिन की लख लख बद और अब आपको दिखाते हैं असली बात ये मतलब क्या दिखा रहे हैं टीवी के अंदर कल भी क्या चल आ रहे थे एक तरफ वो जिडी बख्शी को बिठा रखा था एक तरफ पाकिस्तान वाले को बिठा रखा था और पाकिस्तान वाला बोल रहा है जिडी बख्शी को कि तेरी मुझे उखाड़ कर हाथ में दे देंगे मुझे उखाड़ कर हाथ में दे देंगे हे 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 करके बेसरमो की तरह हंसने लग जाती है वो क्या रहा चल क्या रहा ये उससे भी बुरा काम बड़े कमाल की बात है आज आपको बहुत कुछ दिखाया जाएगा और हाँ जो बंगा साहब ने बोलिया ना वो थोड़ा ध्यान से सुनना अजय बंगा साहब ने जो बोलिया है ये कितनी झूठी फिल्म दिखा रहे हैं सबसे पहले फिल्म देखो फिर आपको दिखाते हैं हद हद दर्जे दर्जे का दर्जे का इंसान इसका कोई दर्जा ही नहीं है बेशर्मी का साहब ने जो बोल लिया ना, वो सुनो। the That requires the two countries to want to agree. The World Bank's role is basically that of a facilitator if they disagree, not by us making a decision, but by us being the party that goes through a process to find a neutral expert or an arbitrator court to settle it. The treaty is not suspended. It's technically called something in abeyance, is how the Indian government worded it. There is no provision in the treaty to allow for suspension, the way it was drawn up. It either needs to be gone or it needs to be replaced by another one. That requires the two countries to want to agree. The World Bank's role is basically that of a facilitator if they disagree, not by us making a decision, but by us being the party that goes through a process to find a neutral expert or an arbitrator court to settle it. समझे जो ये दिखाया जा रहा है भानमंडिया के द्वारा ना ये सारा सारा झूठ है सिंधु जल समझौता निरस्त कर दिया रद्द कर दिया ये कर दिया कर ही नहीं सकते वर्ल्ड बैंक के सीईओ बोल रहे कर ही नहीं सकते एक तरफा कार्रवाई हो ही नहीं सकती फिर भी लेकिन देखो अब आते हैं गोबर खारिया गोबर खारिया को, खा को खा मतलब भाई अपनी बेजती करवाने का ये ठेकेदार सबसे बड़ा बुलेट प्रूफ बेसरम इंसान कमाल की बात बीच में आ जाता है ऐसा क्या था ओ, जिसने अमेरिकन को स्पूक कर दिया ऐसा क्या था जिसने पूरी दुनिया को सुन्या सुन्या हिला के कर रख दिया सुन मेरी बात सुनना अपने बापू की सुन ले भी मैं बताता हूँ अमेरिका बीच में क्यों गुस्सा है अमेरिका बीच में गुस्सा तुम लोग जाके उसके पाओ में गिरे हो तुम लोग ने जाके मिनटे किया कि अब बुझिया बचा लें हमें बचा लें वो हमें मार देंगे वो हमारा नाश कर देंगे तुम लोगों के औकात तो पाकिस्तान ने तुमको दिखा दी थी तुम लोग बेबास हो चुके थे तुम लोग कुछ नहीं हो रहा था तुमको पता था इंटरनेशनल मीडिया में तुम्हारा शतानाश हो चुका है पूरे वर्ल्ड में तुमको जूते पड़ने वाले हैं तुम दौड़ के अपने पास के पास गए हो जाके अपने को बोला कि अब बचाए न्यूक्लियर ब्लैकमेल हम नहीं सहे जवाब अन मेरी बात सुनी मैं बोल रहा हूँ ना बीच में बोले आपकी बकवास मैंने सुनी है ना अब मेरी बात सुने से दोनों दोनों बहन भाई ये जो है ना ये सस्ता गरीबों का तेरी है पाकिस्तान को ठोकने की तेरे को मैंने हर इंटरव्यू में कहा है अपनी गंदी जुबान से मेरे मुल्क का नाम ना लिया कर अपनी गंदी जुबान से पाक सरजमीन का नाम ना लिया कर अपनी गंदी जुबान से पाक आदमी का नाम ना लिया कर ये जो तू ने बनवाई हुई ना मैं इससे इसी मूछ से तुझे गदे में बिठवा के ना तेरा वो अशर बनवा तू याद करेगा तेरी करिए पाकिस्तान का भिड़ने की तू पाकिस्तान पे अटैक किया ऐसा किया ऐसा किया तूने घंटा किया मेरा तूने तूक पाकिस्तान पे तू अटैक करता आटायक, आटायक। तो है अटैक करता है तू अटैक अटैक तो किया नहीं कब्जा फिर तुमने तो चारकोट में कब्जा कर लिया तुमने लाहौर में कब्जा कर लिया कराची में कब्जा कर लिया तो लेके जाते ना फिर कराची में देखता तुमको तुम्हारे बाप का राज है तुम्हारा बाप बैठो हो ये तुमको कब्जा दे लेगा कब्जा कर लिया हमने ठोक दिया हमने ठोक दिया ओए ओए ओ और सच के सामने हो ओ सच्चाई का सामना करना सीखो ओ क्यों अपने को बेवकूफ बना रहे हो ओ क्यों उनको चूना लगा रहे हो हर बार चूना लगा रहे हो ओ ये बात बेवकूफ बनने वाली नहीं है अभी वो टाइम गया अभी है अभी सोशल मीडिया है तुम्हारा गोती मीडिया जितना मर्जी से छुपा ले। लेकिन झूठ झूठ है तुम लोग कह रहे हो ना पाकिस्तान ने तुम्हारा नुकसान नहीं किया तुम्हारा डिफेंस सिस्टम तबाह नहीं किया

उसकी मिन्न की हमें पाकिस्तान से बचाओ इसलिए अमेरिका आया है और ट्रंप ने क्या बयान दिया है आज उसने कहा है कि पाकिस्तान इंडिया पे हैवी हो चुका था उसने सरेआम सरिया है उसने उसने हमारे दबाव में नहीं नहीं बोला ना वो नहीं ना वो हमसे डरता तो है है सरेआम कि पाकिस्तान इंडिया पे हैवी है इसलिए मैंने उन, उनका जो है वो फायद सीज करवा के उनका मुहिदा करवा दिया है अब कुछ नहीं होगा तो उसने क्यों बोला है उसकी तुम्हारे साथ कुछ जिद है वीडियो काफी लंबा है ये ये दिखा क्या रहे हैं भांड के दलाल क्या दिखा रहे हैं ये बताओ साबित क्या करना चाहते हैं ये ये दिखा रहे हैं ये ये देश की इज्जत हो रही है ये इज्जत हो रही है देश की कि एक को बिठा दिया और वो गालियां दे रहा है सबको ऐसे बोल रहा है फलाना झूठ बोल रहा है ढिमकाना झूठ बोल रहा है ये कोई भी है चाहे पाकिस्तान का पत्रकार या कोई भी है तेरे को चैलेंज है भाई अपने सामने आ, आमने सामने आ आगे हम बात करते हैं तू बात करके दिखाना तू इतना बोल के दिखाना ये गोबर खारिया जैसे लोग गालियां खा सकते हैं तेरे से क्योंकि इनको कुछ पता नहीं है ये साबण का पानी पी के भागने वाले लोग हैं कभी सामने बैठ कर बात करना ना हद दर्जे की बेसर भान मंडिया और उसके दलाल क्या दिखा रही है देश को क्या ये सच्चाई है अगर ये सच्चाई है तो सच्चाई बहुत खतरनाक है फिर और बंगा साहब ने बोल दिया कि ये सब झूठ बोल रहे हैं अजय बंगा साहब शी वर्ल्ड बैंक के वो तो झूठ नहीं बोल रहे ना मंडिया और उसके दलाल झूठ बोल सकते हैं वो नहीं बोलेंगे और ट्रंप क्यों फेवर ले रहा है पाकिस्तान का कभी सोचा किसी ने सोच के देखना पता चलेगा सच्चाई का तब पता लगेगा असली सच्चाई का मंडिया और उसके दलाल नहीं दिखाएंगे ये सच्चाई। आप कोई क्या इसके बारे में आप अपनी राय रखना आपकी राय बहुत महत्वपूर्ण आधार सच वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर को सब्सक्राइब और दबाना दोस्तों बात है जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आखो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह